छत्तीस बिरादरी का समाज करो भैया। गाइस देख सकते हो शेर हो गया ढेर। और गाइस ये किस एंगल से शेर लग रहा है मेरे को समझ नहीं आ रहा। गाइस ये शेर तो नहीं पर ये सुअर जरूर लग रहा है। अगर गाइस इसे असली शेर नहीं देख ले तो गाइस इसे देख के तो बेहोश हो जाएगा असली शेर। गाइस इसकी ये हरकत देख के तो मुझे ये लग रहा है जैसे इसे किसी पागल कुत्ते ने काट लिया हो।